student myself professor gada kss from snd college of engineering and research center yevla student we are learning the final year subject that is nothing but solar and wind energy from that subject up to the last lecture we have seen so many topics from unit number 1 to unit number 4 in the today's lecture we are going to see some topics from the unit number 5 so unit number 5 is nothing but the wind energy first 4 units are related to the solar energy and unit number 5 and unit number 6 is related to the wind energy so unit number 5 also we have seen some topics now into the today's lecture we are going to see one of the important topic that is how does windmill work so let's see how does windmill work as we have seen what is the wind energy why we require the wind energy how we convert the wind energy into the mechanical energy or electrical output that all points we have discussed now into today's lecture we are going to see how does windmill work into the detail so what they have said wind turbine operates on a simple principle the energy in wind turns two or three propeller blades like a round rotors that means the energy in the wind is utilized to rotate the propeller blades so two or three blades are there on the propellers to rotate that blades we are using the energy of the winds the rotor is connected to the main shaft which spins the generator to create the electricity that is the simple principle by which the windmill will work All of you understand that means energy of wind is used to rotate the rotor of the propeller okay and that rotor is connected to the main shaft of generator and like that once rotor is rotated with the help of wind energy that the shaft of the generator also move rotate and that due to the rotation of the shaft of the generator electricity will be produced like that the wind energy is utilized to generate the electricity okay so some of the important components are there which are involved in the generation of the electricity or in the working of the windmill so let's see first one wind directions so it determines the design of turbines of wind turbines like one shown here face into the wind while downwind turbine face away so that is nothing but the direction of the wind that's why wind direction are important next one blades so blades means what the propeller blades so lift and rotors when winds in a blown over them causing the rotor to spins okay that means when the wind passes over the blades that winds will cause the blades to rotate and due to that propeller will rotor will move or rotate and due to that the generator will rotate and electricity will generate most turbine have either two or three blades commonly two or three blades are there for the windmills now next one rotor so rotor is one of the important parts in the windmill so blades and hub together form the rotors that means blades and hub also together form the rotor then last one low speed shaft so shaft is there on the generator or it is connected to the rotor so turns the low speed shaft at about 30 to 60 rpm that means revolution per minute so there are some components which are helping for the working of the windmills so we are going to see in the detail how does that windmill will work through the animation so let's see that
कितनी इलेक्ट्रिसिटी का हिस्सा बन सकती है। तो आपने यदि विंड मील को करीब से देखा हो तो आपने देखा होगा कि विंड मील के फैन की साइज कितनी बड़ी होती है। अब सोचो कि यदि यह थर्मल जनरेटर की तरह 3000 RPM की स्पीड में घूमेगा तो क्या होगा। तो सबसे पहले जरूरत तो यह है कि इनकी इतनी ऊंचाई पर इनको मैकेनिकली बैलेंस करना बहुत जरूरी होता है, इसीलिए इनको इतनी स्लो स्पीड में घुमाया जाता है। वरना यदि यह 3000 RPM की स्पीड पर घूमने लगे तो पूरे बादलों को जमीन पे लाके रख देगी। जैसा कि आपने देखा ही होगा कि विंड मील को हमेशा या तो ऊंचाई पर लगाया जाता है या फिर खाली मैदानों में जहां पर हवा अच्छे से मिल सके। तो विंड मील में जो टावर की साइज होती है वह 1.5 मेगावाट तक इलेक्ट्रिसिटी बनाने वाले विंड मील की टावर की हाइट होती है लगभग 212 फीट और इसकी एक ब्लेड की साइज होती है 116 फीट। अब आप इसकी स्पीड का अंदाजा लगा सकते हो कि इतनी बड़ी ब्लेड यदि हाई स्पीड में घूमेगी तो क्या होगा। और यह सिर्फ 1.5 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने वाली विंड मील की है। यह विंड मील 3 मेगावाट तक की इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट करती है और 2 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने वाले विंड मील की ब्लेड की साइज लगभग होती है 143 फीट और टावर की लंबाई होती है 256 फीट। और जैसे जैसे सप्लाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे विंड मील के टावर की और ब्लेड की साइज भी बढ़ती जाएगी। और यही सबसे बड़ा और पहला रीजन है कि इनको मैकेनिकली बैलेंस करने के लिए इनको स्लो स्पीड में घुमाया जाता है, वरना हाई स्पीड में इतनी ऊंचाई पर टावर को और जनरेटर को बैलेंस करना बहुत मुश्किल काम है। अब यदि यह इतना बड़ा जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी बनाते समय हवा के प्रेशर की वजह से या कोई भी वजह से इसमें कोई फॉल्ट आ गया तो ये अनबैलेंस हो जाए तो आप देख सकते हो कि इसमें कितना खतरनाक ब्लास्ट होता है। और इसीलिए इनको हाई स्पीड की जरूरत नहीं होती, इनको धीरे धीरे घूमना ही इनका सबसे बेस्ट तरीका है। जब हवा का प्रेशर इन विंड मील की ब्लेड पर पड़ता है तो इन विंड मील का शेप इस तरीके से बना होता है कि यह रोटेट करने लग जाती है और विंड मील के यह पीछे की तरफ विंड सेंसर लगा रहता है जो हवा की स्पीड और डायरेक्शन को चेक करता रहता है। अब ऐसा तो होता नहीं है कि हवा हमेशा एक ही साइड से आती है और यह सेंसर जब हवा किसी दूसरी साइड से आती है तो कंट्रोलर के पास मैसेज भेजता है और विंड मील की डायरेक्शन चेंज कर दी जाती है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। पर विंड मील की डायरेक्शन तो बदल दी जाती है, पर अब आप सोचो कि इतने बड़े बड़े ब्लेड्स हैं, इन पे यदि आंधी चल रही है, बहुत ज्यादा हवा चल रही है, तो ब्लेड इतना प्रेशर कैसे सह पाएंगे, ये तो टूट जाएंगे। तो जब हवा का प्रेशर और स्पीड इस विंड सेंसर के द्वारा चेक किया जाता है तब यह हवा की डायरेक्शन के हिसाब से विंड मील और ब्लेड की साइज भी सेट कर देते हैं ताकि ज्यादा हाई स्पीड हवा से विंड मील की ब्लेड्स पर ज्यादा प्रेशर ना पड़े। और दूसरा सवाल यह आता है कि जब यह विंड मील इतनी स्लो घूमती है तो यह इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट करती है, जबकि हमने तो देखा था कि थर्मल पावर प्लांट में जो जनरेटर की स्पीड होती है वो लगभग 3000 RPM की होती है और विंड मील की तो स्पीड होती है लगभग 10-20 RPM। अब 3000 RPM की स्पीड पर घूमने वाला जनरेटर यदि 10-20 RPM की स्पीड पर घूमेगा तो क्या इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा। तो जनरेटर की स्पीड बढ़ाने के लिए जनरेटर के आगे लगा रहता है एक गियर बॉक्स जो इस जनरेटर की 10-20 RPM के बीच में जो स्पीड होती है उसको बढ़ाकर कर देता है 1000-1500 RPM तक। फिर भी यह स्पीड कम पड़ जाती है थर्मल पावर स्टेशन के जनरेटर के सामने। तो जैसा कि आपको पता ही होगा कि हमारे इंडिया में जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है वो 50 Hz फ्रीक्वेंसी पर जनरेट होती है। तो मेनली हमें किसी भी जनरेटर से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करवाने के लिए 50 Hz की फ्रीक्वेंसी चाहिए, चाहे वह कोई सा भी जनरेटर हो। तो उसके लिए स्पीड इतनी ज्यादा मैटर नहीं करती, स्पीड के जगह हम एक दूसरी चीज को रिप्लेस कर देते हैं ताकि हमें 50 Hz की फ्रीक्वेंसी मिल सके। तो इसका एक फॉर्मूला होता है 120 f/p। इसमें f होता है फ्रीक्वेंसी और p होते हैं नंबर ऑफ पोल्स। पोल्स एक तरीके की मैग्नेट होती है जो जनरेटर को रोटेट करवाते हैं और फ्लक्स जनरेट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी कलेक्ट करने के लिए। तो इस फॉर्मूले में फ्रीक्वेंसी फिक्स है, हमें 50 Hz चाहिए और 120 यह एक फिक्स्ड वैल्यू है और p होते हैं नंबर ऑफ पोल्स। और इस विंड मील के जनरेटर में जैसे मान लो हमारे को 1500 RPM की स्पीड मिल रही है, तो यदि आप पोल कैलकुलेट करोगे तो इसमें पोल आ जाएंगे नंबर ऑफ पोल्स इक्वल टू 4। और इसी सेम फॉर्मूले से यदि आप थर्मल स्टेशन पे लगे सिंक्रोनस जनरेटर की स्पीड चेक करोगे और उसके पोल चेक करोगे तो उसमें नंबर ऑफ पोल्स आएंगे 2। इसका मतलब यह है कि हमें 50 हर्ज की फ्रीक्वेंसी के लिए यदि स्पीड नहीं मिल पा रही है तो हम जनरेटर में नंबर ऑफ पोल्स की वैल्यू कम और ज्यादा करके फ्रीक्वेंसी को मेंटेन कर सकते हैं। अब यह जो इतने बड़े विंड मील होते हैं यह लगभग 690 वोल्ट जनरेट करते हैं और इस विंड मील के नीचे की तरफ एक लगा रहता है स्टेप अप ट्रांसफॉर्मर, क्योंकि हमें विंड मील
की इलेक्ट्रिसिटी को काम में लेना होता है, उसको जीएसएस से कनेक्ट होना होता है ताकि हम घरों में सप्लाई दे सकें। तो स्टेप अप ट्रांसफॉर्मर से वोल्टेज को स्टेप अप किया जाता है, क्योंकि हमारे इंडिया में और इंडिया में क्या सभी देशों में इलेक्ट्रिसिटी बनने का सिर्फ विंड मिल ही जरिया नहीं है, और भी बहुत तरीके हैं, थर्मल पावर स्टेशन, न्यूक्लियर पावर प्लांट, तो इन सबको एक जगह लाकर सिंक्रोनाइज करना होता है। अब विंड मिल जनरेट करती है 690 वोल्ट, और जो थर्मल पावर प्लांट पर जो जनरेटर लगा रहता है वो करता है 11,000 वोल्ट। तो इनको एक जगह पर लाके सेम फ्रीक्वेंसी पे सेम वोल्टेज पे सिंक्रोनाइज किया जाता है, ताकि इन सबको हम यूज में ले सके एक जगह से दूसरी जगह सप्लाई करने में या घरों में सप्लाई करने के लिए। तो स्टेप अप ट्रांसफॉर्मर की मदद से वोल्टेज को स्टेप अप किया जाता है और फिर जीएसएस में भेज दिया जाता है, और फिर जीएसएस के थ्रू हमारे घरों में इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई दे दी जाती है। पर इन विंड